हाय गाइस, व्हाट्सअप। थैंक यू फॉर वॉचिंग नुस्खे बाय एकता। आज मैं आपसे कुछ इम्पोर्टेंट रेमेडी शेयर करने वाली हूँ। ये रेमेडी आज के टाइम में हर किसी को फॉलो करनी चाहिए, जिससे कि आपकी फैमिली और आप एकदम स्ट्रॉन्ग रहें। तो आज हम बात करेंगे कि वायरस से कैसे छुटकारा पाएं। पर ये क्या दोस्तों, आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ अभी जाकर सब्सक्राइब करें और इस वीडियो को एंड तक ज़रूर पूरा देखें। तो हमें इस रेमेडी के लिए हल्दी, अदरक, नींबू, खड़ी काली मिर्च, गुड़ और दालचीनी, 1 लीटर पानी लेना होगा। सबसे पहले हम दालचीनी को अच्छे से थोड़ा दरदरा कूट लेंगे, जिससे कि दालचीनी का टेस्ट भी आए और अच्छी फ्रेग्रेंस माइंड को रिलीफ देगा। हम काली खड़ी मिर्च भी थोड़ी दरदरी कूट लेंगे और अदरक को अच्छे से कूटेंगे, जिससे कि उसका जूस अच्छे से अलग हो जाए। अब हम गैस पे एक बर्तन रखेंगे और उसमें 1 लीटर पानी बॉईल होने के लिए रख देंगे। जैसा कि आप देख सकते हैं कि पानी हल्का गर्म हो चुका है। इसमें हम हाफ टी स्पून हल्दी ऐड करेंगे और अच्छे से मिक्स कर लेंगे पानी में। अब हम इसमें ½ इंच अदरक डाल देंगे और थोड़ी देर तक अच्छे से मिक्स करेंगे। अब हम इसमें हल्की दरदरी पिसी हुई दालचीनी ऐड करेंगे। अब हम इसमें पिसी काली मिर्च डालेंगे। मैंने गुड़ इसलिए ऐड किया है क्योंकि ये काढ़े में थोड़ी स्वीटनेस डालेगा और हमारे ब्लड को प्योरीफाई करेगा, साथ ही साथ हमारे ब्लड सेल्स जनरेट होंगे। अब हमें पानी को तब तक बॉईल करना है जब तक हमारा पानी बॉईल होके ½ लीटर ना हो जाए। जैसा कि आप देख सकते हैं कि हमारा इम्यूनिटी बूस्टर आधा रेडी है, तो अब हम गैस ऑफ कर देंगे और इसे स्ट्रेनर से स्ट्रेन करके एक जार में ट्रांसफ़र कर लेंगे। जैसा कि मैंने आपको कहा था कि इस वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखें, नहीं तो आप इसका मेन इंग्रेडिएंट मिस कर देंगे। अब आप देख सकते हैं कि मैंने काढ़े को जग में ट्रांसफ़र कर दिया है। इसमें अब हम 1 लेमन जूस, 1 स्पून हनी और ½ टी स्पून कलौंजी को ऐड करेंगे। अब आप देख सकते हैं कि हमारा इम्यूनिटी बूस्टर रेडी है। इसमें आप चाहें तो तुलसी और मिंट भी ऐड कर सकते हैं और अपने फैमिली फ्रेंड्स को अच्छे से सर्व करें और डेली इसे ज़रूर पिएं। तो दोस्तों, अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो अपने दोस्तों में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और साथ ही साथ हमारे फेसबुक पेज को लाइक करें और हमारा इंस्टाग्राम पेज फॉलो करें, जिसका लिंक आपको हमारे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा।